यहाँ की हर नदियां नदियां गंगा है और इस भूमि का हर कंकर कंकर संकर है। साथियों, हम जिएंगे तो भारत के लिए और मरेंगे तो भारत के लिए। मरने के बाद जब भी हमारी अस्थियों में गंगा नदी में यदि कोई कान लगा के सुनेगा तो उसको यही आवाज सुनाई देगी, भारत माता की जय, भारत माता की जय।